नमस्कार। मैं अजय कुमार तिवारी वर्तमान में विधि प्रवक्ता के पद पर कार्यरत हूँ। 14 दिन पहले अचानक मुझे बहुत ज़्यादा फीवर हो गया, जो 103 डिग्री था एवं पेट में बहुत ज़्यादा गैस भी बन रही थी और हृदय के बाईं तरफ दबाव एवं दर्द महसूस हो रहा था। मैंने तत्काल डॉक्टर से संपर्क किया। डॉक्टर की सलाह पर मैंने पैरासीटामॉल 650 mg, एजिथ्रोमाइसिन एवं आइवरमेक्टिन लेना शुरू किया, जो कि कोविड के लक्षण मिलने पर मेडिसिन दी जाती है। मेरा फीवर हर 3 घंटे पे 650 mg पैरासीटामॉल खाने के बाद भी नहीं उतर रहा था एवं मुझे मत्थे पर पानी की पट्टी भी रखी जा रही थी, लेकिन फीवर कम नहीं हुआ। 24 घंटे बाद मेरा फीवर 101 डिग्री हो गया, परंतु फीवर पूरी तरह ख़त्म नहीं हुआ। रात को लगभग 11 बजे मैंने पंचतत्व समूह पर अपना फॉर्म भरा एवं मेरी चिकित्सा श्री गौरव कुलश्रेष्ठ द्वारा शुरू की गई। उन्होंने एक बिंदु पर मेथी दाना एवं एक बिंदु पर हरा रंग लगाने का सुझाव दिया। ऐसा करने के कुछ ही समय पश्चात मेरा फीवर पूरी तरह उतर गया, और जो कि बहुत ही आश्चर्यजनक घटना थी। लगभग 3 दिनों बाद मैंने अपनी सारी एलोपैथिक दवाएं एवं आयुर्वेदिक दवाएं जो मैं ले रहा था वो सब बंद कर दी, परंतु मेरा फीवर नहीं चढ़ा। गैस भी जो मुझे बहुत ज़्यादा बन रही थी वो भी नहीं बन रही है एवं हृदय में जो बाईं तरफ दर्द हो रहा था उसमें भी बहुत ज़्यादा आराम मिला। पंचतत्व चिकित्सा द्वारा दी गई चिकित्सा पूर्णतः निःशुल्क थी। मैं श्री गौरव कुलश्रेष्ठ एवं पंचतत्व चिकित्सा समूह को बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार देता हूँ कि वो पूर्णतः सेवा भावना से रात दिन समाज को इस विषम परिस्थिति में अपनी सेवा प्रदान कर रहे हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार एवं आप सब स्वस्थ एवं सुखी रहें, इसी मंगल कामना के साथ नमस्कार।